हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो पे आप लोग को स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं व्हाट्सएप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। हमारे व्हाट्सएप में जब मैसेज आते हैं तो वो हमारे साउंड नहीं देते हैं नोटिफिकेशन आने के बाद। तो चलिए आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों, आपको व्हाट्सएप पे आ जाना है। व्हाट्सएप पे आने के बाद आपको यहाँ पे राइट कॉर्नर में ऊपर में दिख रहा होगा थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे सेटिंग पे आपको क्लिक कर लेना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, जो कि आपके सामने में शो कर रहा होगा नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा होगा ऊपर राइट कॉर्नर में, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे हमारे सामने आ जाएगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग। अगर आपके व्हाट्सएप में कुछ गड़बड़ हो चुका है तो यहाँ से आपको रीसेट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे रीसेट क्लिक करने के बाद आपका जो गड़बड़ी हुआ होगा वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से कट कर लेना है। उसके बाद आपको आ जाना है अपने सेटिंग पे आने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, जो कि आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा नोटिफिकेशन स्टेटस बार। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऐप नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, जो कि ऐप नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जो कि हमको व्हाट्सएप पे, ये हमारा व्हाट्सएप आ गया। यहाँ पे व्हाट्सएप पे आपको क्लिक कर लेना है। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखना है कि ये सब मेरा ऑन है या ऑफ है। ये सब आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ की ओर आ जाना है। यहाँ पे आपको देखना है कि हमारे यहाँ सब सेटिंग ऑन है या ऑफ है। यहाँ पे आपको सब सेटिंग ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे तरफ की आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा मैसेज नोटिफिकेशन। यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे हमको देखना है शो नोटिफिकेशन, जो हमारा शो कर रहा है यहाँ पे, वो हमारा ऑन है या ऑफ है। अगर ऑफ होगा तो यहाँ पे आपको ऑन कर लेना है। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो देख के समझ गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक, प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिएगा। और नए हो मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।